डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए। बैक टू माय न्यू वीडियोस एंड माय चैनल क्रेजी राइडर। गाइस आज की वीडियो की शुरुआत हुई है हमारी इस प्रकार से। हम अभी बारिश हो रही है इधर और हम अभी गाइस यहाँ पर अभी ये की ओर चल रहे हैं। यहाँ अभी बारिश की बहुत खतरनाक बारिश हो रही है गाइस। तो गाइस हम पैटर्न मार्केट में आ चुके हैं। दिन ने हमको बोला चलो पैटर्न में चलते हैं। तो गाइस अभी काम नहीं बना रहे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में बादलों की। हम पैटर्न मार्केट है पीछे है अभी दिखाते आपको पैटर्न मार्केट। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत खतरनाक वाला फील हो रहा है। मस्त है गाइस पैटर्न मार्केट में कुछ चल रहा है। उड़ के ओढ़नी वादियाँ गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। अरे पिजोरे मेरे पहाड़ को, अरे पिजोरे मेरे पहाड़ को ठंडो पानी। जस्ट अभी का टाइम ने बाद हमने बोला आपको दिखा दो एक बार। हेलो गाइस बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस अभी हम साकी साइंस से ऊपर आते हुए घर के लिए। तो गाइस अभी देख सकते हैं यहाँ पर हम आराम से चल रहे हैं गाइस। मौसम भी बहुत अच्छा हो रखा है गाइस। देख सकते हैं यहाँ पर हमारे साथ हमारा चाचा क्या घुमाने। और गाइस हमने बहुत सारा घूम लिया आज। अपना साकी साइंस दूसरे वाला गैरेज है गाइस। तो गाइस यहाँ का व्यू जैसा तो गाइस बहुत तेज सुहाना और मस्त है गाइस। आपको क्या बताएं गाइस, यहाँ का व्यू की बात करें तो बहुत ही खतरनाक है। आजकल बहुत मिट्टी हो रही है गाइस रोड में और पानी भी बहुत ज्यादा हो रहा है गाइस। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो देखना गाइस और कमेंट जरूर करना दोस्तों कैसे लग रहे हैं हमारे गाँव के नज़ारे और खूबसूरती। गाइस कैमरे की क्वालिटी देख सकते गाइस कुछ ज़्यादा नहीं बस ठीक ठाक है। तो यहाँ पर बहुत खतरनाक पानी हो गया है। बहुत ही डेंजरस बहुत जिस प्रकार मिलते हैं आगे। तो गाइस यहाँ पर हम ये हैं हमारे साथ गाइस देखो यहाँ पर। तो गाइस बहुत ही मजा आने वाला है आज। हाँ तो गाइस गाड़ी की रफ्तार भी ऐसी पार हो रही है गाइस बहुत ही खतरनाक बहुत ही खूबसूरत। तो गाइस क्या बताया आपको देखो तो गाइस हवा में चल रही गाड़ी भी।
पहुंचने वाले गाइस। हम चौरा मार्केट पहुंच गए गाइस। देखते हैं चौरा मार्केट। तो गाइस ये है चौरा मार्केट। देख सकते हो गाइस, बहुत ही खतरनाक वाला है। ऊपर बंगाली के लिए रोड जाते गाइस। देख सकते हो यहाँ पर चौरा मार्केट। ये चौरा का स्कूल है गाइस। देख सकते हो यहाँ गाइस, अभी ये चौरा का दुकान है गाइस। देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही खतरनाक। यहाँ की तो व्यू की बात करें तो कुछ ज्यादा ही खूबसूरत गाइस, बहुत ही खतरनाक। सो गाइस देखो यहाँ पर यहाँ गया हम मजरो महादेव गाइस। यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत नजारा गाइस। सो बहुत तेज है, डेंजरस। ये है मजरो महादेव का मार्केट गाइस। बहुत ही खतरनाक ये है मुझे नाम है गाइस। देखो महादेव शिव का सुबह यहाँ भीड़ और किया आज कुछ खास है गाइस। आज बहुत ही खतरनाक होने वाला है आज। और यहाँ पर हमारे बहुत ही शानदार यहाँ की रोड तो आगे वाली रोड गाइस। गाइस गाड़ी तो ऐसे 60 से ऊपर नहीं भाग रही है, ऊपर ही ले गाइस। पूरा जंगल जंगल है गाइस, पूरे जगह जंगल जंगल। गाइस महाविद्यालय कॉलेज है गाइस। कॉलेज भी दिखाया गया सिफारिशन मार्केट में। और हमारे साथ हम देखो यहाँ पर देखो गाइस यहाँ गाइस सिफारिशन की हाईवे रोड गाइस। स्कूल गाइस, ये ऊपर बघेली गाइस। बहुत दिखने वाला है तो गाइस ये सिफारिशन मार्केट पहुंचने वाले हैं। Make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams तो गाइस that's for you to take away. I could play a million आपको एक भीड़ आज कम है। something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe गाइस you could be so भीड़ की बात करें तो बहुत ही my head a collage and they spread. I'll be great one day. गाइस अभी धूप भी आ गई इधर। सुबह बारिश की संभावना थी गाइस, कोई धूप आ गई। Taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. गाइस अंदर आ गए। I never got anyone's help. I had to do it all myself. हाल वाल गाइस देखते हैं यहाँ पर। I don't ever slow up, no I don't रोड में आ चुके हैं। हमारे साथ तो चल गए ऊपर अपने घर के लिए। बस हम ऊपर यहाँ पर आके गाइस देखो यहाँ पर रास्ता खतरनाक हो रखा है। पूरा रास्ता टूट गया गाइस। क्या बताया आपको, ये रास्ते पे देखो गाइस, रास्ता पूरा नीचे टूट गया गाइस इधर से। तो गाइस यहाँ पर टूटने की संभावना है गाइस। जैसे यहाँ पर पड़ रखे हैं दरार। तो गाइस यहाँ की रोड भी खराब होगी गाइस। अब कुछ सब लगाएंगे सब बोरी। देख सकते गाइस मिट्टी मिट्टी और की गाइस देख लीजिए। तो गाइस यहाँ पर देख सकते गाइस आ गए हम नीचे के लिए। यहाँ की रोड तो सही हो रही गाइस, बहुत ही बेहतर और किया था। तो गाइस यहाँ पर बहुत मस्त हो रही गाइस, रोड भी बड़ा होगी मस्त एकदम। यहाँ पर हमने लगा रखा है फुल, ये ठीक है गाइस। ये देखते यहाँ पर फुल ये वाला ठीक है गाइस। ये देखते यहाँ पर पत्थर लगा रखे थे हमने, वहाँ पर तो ठीक है गाइस। तो गाइस अब आते आते देख सकते गाइस यहाँ पर, यहाँ ऊपर भी ये भी गिर गया गाइस। देख सकते यहाँ पर ये भी टूट गया गाइस यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर टूट गया गाइस, क्या बताया आपको।
तो देख सकते गाइस हमारे पीछे यहाँ टूट जाएगा यहाँ पे देख सकते अभी कल ही टूटा गाइस बारिश के कारण। यहाँ पे देख सकते गाइस ये तो टूट गया पूरा, पूरा टूटा हुआ। रोड कोई भी ब्लॉक होगी गाइस, क्या बताया आपको गाइस तो रोड टूट गई गाइस। यहाँ देख सकते गाइस यहाँ पर दरार पड़ रहे हैं यहाँ से देख सकते गाइस नीचे के लिए दरार पड़ गई गाइस। यहाँ पर देख तो खतरनाक दरार पड़ गई है, फर्स्ट मिट्टी आ रही है गाइस। तो आपको क्या बताया आप बताना दोस्तों, बरसात में ऐसी रोड हो जाती गाइस, पहाड़ में ही तो होता बारिश के कारण कोई रोड खराब हो जाती गाइस।